लगता है ना, शिव से लगाव ही मुझे बनारस ले आया है। कुछ तो है इस शहर में कि यहाँ का हर इंसान महादेव कहा करता है। उस वक्त लगता है ना जैसे शंकर यहाँ के कंकर कंकर में बसे हो। यहाँ के लोग पूरी दुनिया से अलग है और ये शहर अपनी लत लगा देता है। लत भी ऐसी कि आप तो बनारस से चले जाते हो, बनारस आपसे कभी नहीं जाता।